दोस्तों, स्वागत है आपको हमारे YouTube चैनल पे। आज मैं आपके लिए ढूंढ के लाया हूँ एक चीप एंड बेस्ट बहुत ही अच्छा सा कीबोर्ड और माउस दोनों कॉम्बो है। ये मैंने फ्लिपकार्ट से लिया है। मैं इसका प्राइस और डिटेल सारा सब बताऊंगा इस वीडियो में। इसमें क्या अच्छी बातें हैं वो भी मैं बताऊंगा, क्या अच्छी नहीं है वो भी मैं बताऊंगा। तो मैंने ये देखिए बॉक्स खोल रखा है और ये बबल्स रैप काफ़ी अच्छी तरह से। ये सबसे कम प्राइस पे माउस और कीबोर्ड का कॉम्बो पैक है। इसमें आपको जो माउस मिलती है वो 1000 DPI का मिलता है, और DPI क्या है उसका डिटेल मैं वीडियो के अंत में बता दूंगा। तो यहाँ पे कुछ की फीचर्स उन्होंने लिखे हैं जो लिक्विड डैमेज से आपको बचाता है। ये स्टाइलिश एंड मॉडर्न डिज़ाइन है, और वो नया कीबोर्ड में अब जो भी आते हैं उसमें ये डिज़ाइन आते हैं, जो कि आपको 4 एरो की बटन और 4 कीबोर्ड में बटन आपको अलग कलर से मिलते हैं, जो काफ़ी अट्रैक्टिव लगता है। यहाँ पे MKT का जो कंपनी का लोगो है वो है। और आप अगर बॉक्स में सभी तरफ देखें तो उतना ही बात ये छोटे बड़े अक्षरों में और कुछ डिटेल्स में लिखे हुए हैं, जो कि आपको सामने की तरफ जो कि फीचर्स मिलते हैं वही वो पूरे बॉक्स में लिखे हुए हैं, मैंने चेक किया है। और ये जो 1000 DPI ऑप्टिकल माउस का जो डिटेल है वो भी मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पे कंपनी जो कि चाइना की कंट्री से बन के आई है, और अभी तो खैर चाइना को बाइकआउट करना है। खैर मैंने तो ये कीबोर्ड इससे पहले लिया था और आज मैं इसका रिव्यू कर रहा हूँ। और आप देख सकते हैं वह उतना ही बात हर जगह पे लिखा हुआ है। तो खैर बढ़ते हैं अब कीबोर्ड की तरफ। तो ये देखिए कीबोर्ड, आप अगर देख पा रहे हो तो बहुत ही कॉम्पैक्ट साइज़ का कीबोर्ड है, ज़्यादा बड़ा है नहीं। बाद में आप देख पाइएगा लैपटॉप के साथ जब हम इसको रखेंगे तो उसमें आप कंपेयर कर सकते हैं साइज़ कैसा होगा। और इसका जो USB पोर्ट है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, मज़बूत है, वो आप देख सकते हैं। और एक अलग ही कट वाला डिज़ाइन के साथ आता है। इसका वायर लेंथ भी अप्रॉक्स 2 मीटर है, अच्छा लेंथ है इसका। और माउस के देख सकते हैं रोल में कार्टून का कुछ डस्ट वगैरह जम गया है। माउस में आपको सिंपल सा डिज़ाइन मिलता है, MKT का यहाँ पे ब्रांडिंग किया गया है। काफ़ी सिंपल और स्मॉल साइज़ का माउस है, जो कि चलाने में आपको बहुत ही कॉम्पैक्ट साइज और बहुत ही अच्छी अनुभव मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो एक्साइट नियो कॉम्बो लिखा हुआ है, यानी कि ये जो माउस है ये कीबोर्ड के साथ ही आता है। ये आपको माउस में भी लिखा हुआ मिलेगा। और बात करते हैं कीबोर्ड का अब, तो आप देख सकते हैं ये बहुत ही हाईलाइट लिखा हुआ है इसमें सारे की के बटन्स। और ये थोड़ा सा नीचे से कुछ अलग डिज़ाइन दिया गया है, जो कि थोड़ा सा गेमिंग कीबोर्ड की तरह लगता है। यहाँ पे MKT का ब्रांडिंग किया हुआ है। और इसमें ढेर सारे शॉर्टकट्स भी सपोर्ट करते हैं, जो कि मीडिया के हैं। और कुछ तो मीडिया का बटन है राइट साइड में, और लेफ़्ट साइड में जितने सारे बटन हैं वो आपके ज़रूरत के चीज़ के हैं, जैसे कि मेल वगैरह हो गया, कैलकुलेटर हो गया, होम हो गया, माई कंप्यूटर हो गया। अब देखिए ये मैंने अपने लैपटॉप में लगा लिया है, और लैपटॉप के साइज़ से हमको लगता है कि तकरीबन 4 इंच ही बड़ा होगा इसका कीबोर्ड। अब मैं कीबोर्ड को कनेक्ट कर लेता हूँ, माउस को कनेक्ट कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ इसका डिटेल। ये देखिए ये तो सेंसर लाइट है, आप देख सकते हैं ऊपर की तरफ आपको कोई भी लाइट नहीं मिलता है, जो भी है सेंसर का लाइट ही है। और मैंने इसको इस्तेमाल किया, बहुत ही अच्छा सेंसिटिविटी है इसका। अब ये देख सकते हैं आप जो इसके शॉर्टकट बटन्स है, ये वॉल्यूम अप, वॉल्यूम डाउन, उसके बाद पुश, प्ले, ये सारे चीज़ सपोर्ट करते हैं। और सारे बटन सपोर्ट करते हैं, ये तो है, मैंने सारा बटन को खुद ट्राई करके देखा है। इस तरफ आपको म्यूट का बटन दिया गया है, और ये आपको कैलकुलेटर का बटन शॉर्टकट में दिया गया। आप आसानी से, बहुत ही आसानी से सिंगल क्लिक के साथ आप कैलकुलेटर यूज कर सकते हैं, और इसके बटन दबा के इसे बंद भी कर सकते हैं। और भी जो शॉर्टकट कीज़ है उसमें आपको एक मेल का मिलता है, सिंगल क्लिक से आप मेल बॉक्स खोल सकते हैं, वो भी आप देख लीजिए। उसके बाद जो और सारे बटन हैं वो भी आपको, माई कंप्यूटर का बटन, ये भी शॉर्टकट में दिए गए हैं। और अगर आप ये स्प्लिट रेजिस्टेंस के बारे में तो आप जानते होंगे कि कीबोर्ड में कई सारे होल होते हैं, जिसके वजह से जब आपका कोई भी लिक्विड आइटम कीबोर्ड के ऊपर गिरता है तो यही सारे छेद के जरिए बाहर निकल जाता है। और ये क्लिप आपको दिए हैं ताकि आप कीबोर्ड का हाइट सेट कर सकें।
और ये माउस में जो 1000 DPI है उसके बारे में हम कुछ डिटेल आपको देना चाहते थे। तो ये जो 1000 DPI होता है वो एक्चुअली ये डिपेंड करता है कि आप अगर माउस को मूव करते हैं तो वो 100 डॉट पर इंच, यानी कि आप अगर अपने लैपटॉप पे कंप्यूटर में जब माउस कनेक्ट कर रखे हैं तो जब आप अपने माउस को 1 इंच मूव करते हैं तो वो 100 DPI आपका सपोर्ट कर रहा है। तो 100 डॉट पर इंच, यानी कि अगर आप 1 इंच आप अपने माउस को मूव करते हैं तो वो स्क्रीन पे 1000 DP यानी कि डॉट पर इंच पे वो मूव करेगा। और अगर आपका माउस 2000 DPI का है तो अगर आप 1 इंच अपने माउस को हिलाते हैं तो वो स्क्रीन पे 2000 DP यानी कि डॉट पर इंच मूव करेगा। तो ये सेंसिटिविटी हाई रखना चाहिए अगर आप गेमिंग करते हैं। तो नॉर्मली यूज के लिए 1000 DPI बहुत है, आपको कुछ अंतर ज़्यादा महसूस नहीं होगा। अगर आप हाई रेजोल्यूशन हाई गेमिंग करते हैं तो आपको वो सारे 2000 DPI के ऊपर का माउस लेना चाहिए, उससे आपका गेमिंग एक्सपीरियंस बहुत ही अच्छा होगा। और जहाँ तक सवाल है इसको परचेज करने की, तो आपको फ्लिपकार्ट पे 599 रुपये पे मौजूद है। और इसका कस्टमर रेटिंग बहुत ही अच्छा है, मैंने कस्टमर रेटिंग देख के ही इसे परचेज किया था। और बाकी आपको कैसा लग रहा है वो बताइएगा, और अगर हो सके तो मेरे इस वीडियो को लाइक, कमेंट्स और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि आगे की वीडियो आपको आसानी से मिल सके। मैं ऐसे ही कुछ गैजेट्स और ढेर सारी जानकारी आपको ज़रूर दूंगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।